माँ, माँ, बहुत भूख लगी है हमें, खाना दो ना। हाँ माँ, बहुत भूख लगी है, खाना दो ना। बच्चों, मैं क्या करूं? आज मकर संक्रांति है, दाना लेने जाऊं तो कैसे जाऊं? माँ, बहुत भूख लगी है, अब रहा नहीं जाता, खाना दो ना। मेरे बच्चों, मैं अभी दाना लेके आती हूँ। मकर संक्रांति। अरे लपेट लपेट, अरे काट काय पोचे। ओ, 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 मैं फंस गई हूँ पतंग की डोर में। मेरे पंख में अटका है तलवार की धार सा माचा। मैं छटपटा रही हूँ, दर्द से तड़प रही हूँ, खून बह रहा है मेरे शरीर से। आसमां और धरती के बीच में लटक रही है मेरी जान, और अटक रही है मेरी सांस। बचाओ मुझे घर जाना है, मुझे घर जाना है। मेरे मासूम बच्चे भूखे हैं, वो मेरा इंतजार कर रहे हैं। है कोई जो मुझे बचाए? बचा। हेलो शिवभट्ट। हाँ बोलिए। सर, हमारे बिल्डिंग में एक पिजन अटक गया है। ओके, कहाँ पर है ये? वो पूरा फट गया है, उसका पंख और झाड़ पे लटक रहा है अभी। हाँ, मैं मेरे वॉलंटियर्स को इन्फॉर्म कर देता हूँ, अपनी लोकेशन भेज दीजिए। हाँ ठीक है, मैं अभी मैसेज में भिजवा देता हूँ। या, थैंक यू। वेलकम। तो मैं बच गया, मगर आपके चाइना के मांझे ने किए हैं सर्जिकल स्ट्राइक। मेरे साथ कहीं साथियों की पंख है कटी और आंख है फूटी, किसी के गले में तो किसी के पैर में फंसा है मांझा। हमें भी है जीने के अरमान, क्यों लाते हो हमारे लिए मौत का फरमान? अरे दो पल की खुशी के लिए क्यों चढ़ाई जाती है हमारी बलि? दाना डालकर जिंदा रखने वालों, इस तरह हमें क्यों काटते हो? हमें भी जीना है, आपका साथ मिला तो खुले आसमान में हमारी सांस चलेगी, वरना यूं ही हमारी कत्ले आम जारी रहेगी, हमारी कत्ले आम जारी रहेगी। आपको कहीं भी घायल और फंसे हुए पंछी दिखाई दे तो आप अपने वहां के सेव बर्ड्स की टीम को कॉल कर सकते हैं। इतना तो आप कर ही सकते हैं। घायल और फंसे हुए पंछियों को बचाना हमारा कर्तव्य है। हम अपनी जान पर खेलकर पंछियों को बचाते हैं। हमारी तरह सेव बर्ड जैसी संस्था है, इस नेक काम में हमें हेल्प करती है। मैं अग्निशमन दल की तरफ से आप सभी को एक निवेदन देते हैं कि चाइनीज मांझा का उपयोग ना करें और पंछियों को बचाएं, और सेव बर्ड जैसी संस्थाओं को इस काम में मदद करें। जय हिंद। आपने तो अपने बाल सवार लिए, मगर कंघी में बचे हुए उन बालों को आप इधर उधर ना फेंकें, क्योंकि वह बाल मासूम से पंछियों के पैरों में जंजीर की तरह लपेटकर उन्हें तकलीफ देते हैं।
आपका मांझा ना सिर्फ मासूम पंछियों को जख्मी करता है पर बाइक चलाने वाले इंसानों को भी बुरी तरह घायल कर देता है। जब इंसानों की गर्दन पर ये मांझा छुरी की तरह चलता है तो सोचिए मासूम पंछियों का क्या हाल होता होगा। अगर आप पतंग चगाना नहीं छोड़ सकते तो चाइना का जानलेवा नायलॉन मांझा इस्तेमाल करना तो छोड़ ही सकते हो। सो दोस्तों, एक मंत्र, से नो टू चाइना मांझा। आपने पतंग तो उड़ा ली पर इन पक्षियों को बचाने के लिए कुछ करना चाहेंगे क्या? आप अपने एरिया के सोसाइटी के पेड़ों पर लगे मांझे को तो निकाल सकते हैं, आप इतना तो कर ही सकते हो ना। पंछी हमारे जीवन में सहयोगी और उपयोगी भी है, हमारे लिए उनका जिंदा रहना बहुत जरूरी है। तो आओ हम सब साथ मिलकर उन्हें बचाएं। चलो मेरे दोस्तों, साथ मिलकर, साथ जुड़कर इन पंछियों को इनका खुला आसमान देते हैं।